Hi students, this is Amit Arora from EcoVisioner. Today we'll be starting actually chapter 4 according to the new curriculum, and previously it was chapter 5, which was contemporary South Asia. So we'll be starting with South Asia today, and hopefully you have been seeing all the previous videos and liking them. And there's one good thing about this is that in the new syllabus there are hardly any changes in this chapter. It says in new content, it says of course we are waiting for the NCERT book to be out, but still seeing the syllabus we can understand conflicts and efforts of for peace and democratization in South Asia. So ye topic to fir se hai hi, how Pakistan became democratic, or still पाकिस्तान अनस्टेबल डेमोक्रेसी कैसे है, नेपाल कैसे डेमोक्रेसी बना, बांग्लादेश पाथ टू डेमोक्रेसी, देन श्रीलंका एंड मालदीव्स. सो दिस वी हैव ऑलरेडी डन प्रीवियसली, मे बी सम पार्ट इज मे बी डिलीटेड, थोड़ा सा कम कर दिया इसमें, बट स्टिल हेयर एंड देयर वी कैन कवर ऑलमोस्ट. सो आर प्रीवियस CBSE बुक द ओल्ड वन कैन बी यूज इन एक्सप्लेनिंग दिस चैप्टर. सो टुडे आई हैव गॉट फॉर यू, today we'll be discussing more of Pakistan, but before going to Pakistan we should understand that what are they talking about, which area of the world are we talking about. So this is what we talk about Southeast here in this chapter. We won't be discussing Afghanistan as such. So we'll be talking about this constitutional monarchy called Bhutan on the north of India, northeast of India, and this Hindu kingdom, once Hindu kingdom called Nepal, the only Hindu nation in the world. And on the south is Sri Lanka and the islands of Maldives and Bangladesh and Pakistan. Pakistan on the west and Bangladesh on the east side. So we'll be talking about these five countries. Unme kaise governments change hui, unme kisi mein democracy late aayi, kisi mein democracy. Two countries, India and Sri Lanka, from beginning they have stable democracies, but others have on and off. Sometimes it was a king and then elections, sometimes it was military rule and then elections. So let us see how this today we'll be specifically talking about a very important and important neighbor of ours, that is and a very important country of South Asia, that is Pakistan. So usse pehle, before that we will be discussing some common things about these countries, कि यहाँ पे क्या चल रहा था, क्या रहा था, और इस समय कौन उसको हेड कर रहा है, हु इज द हेड एंड हाउ इट इज बीइंग मैनेज राइट करंटली. सो फर्स्ट कंट्री इज ऑफ कोर्स पाकिस्तान. हेयर इट हैड सीन बोथ मिलिट्री एंड डेमोक्रेटिक रूल्स, एंड एट प्रेजेंट वी हैव इमरान खान, हु इज एक्चुअली नॉट एबल टू अगेन मैनेज दिस कंट्री, एंड possibly in the coming future he'll be also overthrown by maybe military or ISI backed generals. So we don't know about the future, but it seems likely. And his failure in handling coronavirus right now is also one of the factors which will of course spread discontent amongst the public. So there have been reported many deaths in Pakistan due to coronavirus. This shows weak leadership. Second, we have Bangladesh, both military and democratic, but after the Cold War era it is more of a democratic nation. Currently Sheikh Hasina is handling it, and Bangladesh is doing quite it's far better than what Pakistan is doing. Slowly Bangladesh is developing in all aspects. Then Nepal is once a constitutional monarchy, and now slowly it is moving towards democracy after the protests and movements of in the year 2006. It is a democracy now, and abhi unka naya, we have seen that they have made a new constitution which is going to make it a purely democratic nation. Sri Lanka is again a democracy. Bhutan is constitutional monarchy with the king and also the prime minister handling it. And Maldives islands in the south
वंस अ सल्तनत दैट इज एक्चुअली रूल्ड बाय अ सुल्तान और किंग एंड नाउ इट्स अ डेमोक्रेसी विद इब्राहिम मोहम्मद सोले हैंडिंग द नेशन. स्टूडेंट्स टुडे विल नॉट बी एबल टू कवर ऑल द कंट्रीज हियर बट वेरी इंपॉर्टेंटली विल बी स्टार्टिंग विद द टाइम लाइन ऑफ पाकिस्तान. बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है पाकिस्तान की. एक पेंडुलम की तरह पाकिस्तान यहाँ वहाँ हुआ है. कभी भी स्टेबिलिटी नहीं आई पाकिस्तान में टिल डेट. दैट इज़ वन ऑफ द रीजन्स वाई इकोनॉमिकली एंड सोशली भी वो बैकवर्ड रहा है. कभी कुछ खास चेंजेस नहीं आ पाए हैं इतने. अभी भी वो पुराने ज़माने से जी रहे हैं. देर इज़ पॉलिटिकल एंड इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी इन पाकिस्तान एंड लेट अस सी हाउ इट ऑल हैपन्ड हाउ इट ऑल स्टार्टेड. 1906 वेल ऑल टुगेदर मुस्लिम लीग फाउंडेड एज अ फोरम फॉर इंडियन मुस्लिम सेपरेटिज्म. उनके दिमाग में आया कि मुसलमानों के लिए अलग देश होना चाहिए. 1940 मुस्लिम लीग स्टार्टेड गिविंग दिस टू नेशन. उससे पहले ही दे स्टार्टेड गिविंग द थियरी ऑफ लाइक टू नेशन थियरी कि वी नीड अ सेपरेट कंट्री फॉर इंडियन मुस्लिम्स. ऑल द मेजोरिटी ऑफ मुस्लिम डिड नॉट वॉन्ट इट बट सत्ता की पावर की जो भूख होती है वो बहुत ज़्यादा होती है. तो सम पीपल वॉन्टेड टू हैव अ सेपरेट कंट्री एंड डू एंड द न्यू कि महात्मा गांधी एंड नेहरू व्हेन इन इंडिपेंडेंट इंडिया दीज मुस्लिम लीडर्स थॉट दैट टाइम स्पेशली जिन्ना दैट दे विल नॉट बी गिवन एडिक्वेट इंपॉर्टेंस इन द कैबिनेट और इफ ही वॉन्टेड टू बी द प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया विच इंडियन लीडर्स वॉन्ट अग्री टू. सो अपना कुछ अलग करना ही था. उसके लिए बहाना तो निकालना ही था. सो एनी वेज एक्सेप्टेड अंग्रेजों ने आके देन इट वॉज डिवाइडेड एंड मेजॉरिटी स्टेट ऑफ देयर मुस्लिम्स वर बेसिकली इन मेजॉरिटी और द मुस्लिम डोमिनेटेड एरियाज ऑफ ईस्ट एंड वेस्ट पाकिस्तान वर क्रिएटेड. एंड ईस्ट में बंगाल के साइड एंड वेस्ट में पार्ट ऑफ पंजाब वेस्टर्न पंजाब और हो गया. देश का बंटवारा हुआ. मोहम्मद अली जिन्ना बिकेम द फर्स्ट प्रेसिडेंट एंड सैडली फॉर पाकिस्तान इतनी ज़्यादा मेहनत करने के बाद अपना देश बनाने के इतनी मेहनत करने के बाद दिस मैन डिड नॉट सर्वाइव फॉर लॉन्ग. ही डाइड इन सेम नेक्स्ट ईयर ही डाइड 1948 ही डाइड. एंड ऑल्सो देर वॉज इंडिया एंड पाक वॉर दैट टाइम वेयर पाकिस्तान ऑक्यूपाइड सम टेरिटरी ऑफ इट टुक ओवर सम टेरिटरी ऑफ इंडिया विच इज टुडे अ पार्ट ऑफ कश्मीर विच दे से दैट इट इज देयर. सो POK वॉज देयर एट दैट टाइम. तो 51 में फिर जिन्ना सक्सेसर लियाकत अली खान वॉज असैसिनेटेड. नाउ द गेम स्टार्ट्स इन पाकिस्तान. द पाकिस्तान वॉज अगेन अनाउंस्ड इस्लामिक रिपब्लिक वेयर ऑन वन साइड इंडिया वॉज अ सेकुलर रिपब्लिक सेकुलर ऑन द अदर हैंड द अदर कंट्री विच वॉज पार्टीशन दैट टाइम इज पाकिस्तान विच वॉज डिक्लेयर्ड एज इस्लामिक रिपब्लिक. सो वेरी क्लियर. सो बस शुरू हो गया. मार्शल लॉ डिक्लेयर्ड. अयूब खान टेक्स ओवर एज जनरल. तो यहीं पे देखो मिलिट्री रूल शुरू हो गया. डेमोक्रेसी इज टू बी सीन नो वेयर. स्टार्टेड विद जनरल अयूब खान. ये नाम आपको याद रखना है बच्चों. इट इज जनरल अयूब खान. देन इन 65 यू ऑल नो वी हैड अ वॉर विद पाकिस्तान विच अगेन इंडिया वन. जनरल अयूब खान हैड टू रिजाइन इन 69. पीपल वर नॉट हैप्पी विद जनरल अयूब खान आफ्टर सो लॉन्ग. ही रूल्ड फॉर सो लॉन्ग एंड then again jealousy between generals and general yahya khan takes over as the next head of the country. Victory in east pakistan elections for breakaway awami league. jab aage padhenge next book mein bhi awami league won with mujibur rahman. this se west pakistan mein bahut tensions ho gayi and they started torturing people of east pakistan. सो ईस्ट पाकिस्तान में डिसकंटेंटमेंट शुरू हो गया बंगाली मुस्लिम्स के अंदर एंड दिस ऑलमोस्ट लेड टू अ सिविल वॉर. इंडिया इंटरवीन्ड दैट टाइम इन 71 इन ईस्ट पाकिस्तान.
इन सपोर्ट ऑफ मुजीबुर रहमान एंड देर वॉज अ वॉर बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान एंड विच लेड टू द एक्चुअली फॉर्मेशन ऑफ अ कंट्री बांग्लादेश. तो इंडिया की हेल्प से एक नई कंट्री बनी पाकिस्तान से अलग होके. कुछ लोग तो ये भी कहते हैं कि आज तक पाकिस्तान के वो जख्म नहीं भर पाए हैं, सो दे थॉट कि जैसे बांग्लादेश को अलग कराया गया है एंड इंडिया हेल्प इट, इंदिरा गांधी वॉज द प्राइम मिनिस्टर दैट टाइम, सो दैट टाइम दे स्टिल दे थिंक दैट वॉट एवर दे डूइंग इन कश्मीर दे वॉन्टेड टू सेपरेट कश्मीर फ्रॉम इंडिया. तो उनको वो बदला लेना है कि वो जैसे इंडिया ने बांग्लादेश को अलग कराया, पाकिस्तान का एक पार्ट अलग कराया, दे स्टिल वॉन्ट, दे वॉन्ट इंडिया का एक हिस्सा वो भी अलग करवा दें एज कश्मीर. सो इन 80s ओनली दे स्टार्टेड क्रिएटिंग प्रॉब्लम्स इन द स्टेट ऑफ कश्मीर विच यू ऑल आर अवेयर अबाउट द टेररिज्म एंड इंसर्जेंसी क्रिएट की गई इन कश्मीर. ऑल्दो आफ्टर द वॉर द सिमला एग्रीमेंट वॉज साइन बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान. सो आफ्टर दैट अगेन डेमोक्रेसी आने की कोशिश हुई. वहाँ पर पॉपुलर लीडर जुल्फिकार अली भुट्टो बिकेम द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान. ऑन एंड ऑफ मिल्ट्री एंड डेमोक्रेसी, ज़्यादा देर डेमोक्रेसी टिकने नहीं देते हैं मिल्ट्री वाले वहाँ पे, क्योंकि कई बार डेमोक्रेटिक लीडर्स उनके हिसाब से काम नहीं करते वहाँ पे एंड उन पे फिर करप्शन के चार्जेस. ऑल दो वी हैव लॉट ऑफ करप्ट पीपल इन पाकिस्तान फॉर लॉन्ग वी हैड, सो अगेन राइट्स इरप्ट कर दिए गए, वोट रिगिंग इलेक्शंस में जुल्फिकार अली भुट्टो पे इल्ज़ाम लगाया गया कि पाकिस्तान पीपल पार्टी, और इसी बात पे जनरल जियाउल हक द नेक्स्ट नेक्स्ट जनरल आफ्टर आफ्टर याया खान, अयूब खान के बाद याया खान एंड देन जनरल जियाउल हक ही गोज फॉर दिस मिलिट्री कूप अगेंस्ट जुल्फिकार अली भुट्टो एंड इन 78 जिया बिकेम्स द प्रेसिडेंट एंड ही इंट्रोड्यूसेस इस्लामिक लीगल सिस्टम एंड ड्यू टू दिस इंटरनेशनल प्रोटेस्ट एंड इन्होंने अली जुल्फिकार अली भुट्टो को फांसी दे दी. ही वॉज हैंग डेफकी और बेटी को जो बहुत पॉपुलर आप जानते हो लीडर पाकिस्तान की दैट इज बेनजीर भुट्टो, शी वॉज सेंट टू एग्जाइल एंड शी वॉज आउट. और अगेन US दैट टाइम अफगानिस्तान वॉज अटैक्ड बाई सोवियत यूनियन एंड पाकिस्तान शेयर्स लॉट ऑफ बॉर्डर्स एंड विद अफगानिस्तान, सो US ऑन दैट साइड बिकॉज इंडिया वॉज वेरी क्लोज टू सोवियत यूनियन, तो US pledged its support to Pakistan that if anything happens, US will be helping Pakistan and throughout the Cold War, Pakistan ko bahut help kiya US ne. US has been a good friend of Pakistan and all the arms and all the aid is given by America to Pakistan. Although unme kafi terrorists ne wapis, Pakistan ke terrorists ne wapis plan kiya to attack US, but स्टिल US ने जो बोया था वही काटा. इन 1985 अगेन मार्शल लॉ वॉज लिफ्टेड एंड पॉलिटिकल पार्टीज को बोला कि आओ इलेक्शंस में लड़ो. उसी दौरान 86 में बेनजीर केम बैक फ्रॉम एग्जाइल एंड शी स्टार्टेड कैंपेनिंग फॉर द फ्रेश इलेक्शंस. इन अगस्त 1988 जनरल जिया US एम्बेसडर एंड टॉप आर्मी ब्रास दे डाइड इन द एयर क्रैश, वेरी सडन सैड एक्सीडेंट इन वेयर मैनी पीपल डाइड. तो एक एयर क्रैश हुआ 88 में जहाँ पे वो मर गए. इन 1988 नवंबर बेनजीर भुट्टो पार्टी PPP पीपल्स पार्टी वन द जनरल इलेक्शन, सो डेमोक्रेसी कम्स अगेन. सो अगेन इन 2 years शी वॉज डिसमिस्ड ऑन द चार्जेस ऑफ करप्शन एंड इनकॉम्पिटेंस, स्टेबल नहीं हो पाया. और उसकी ऑपोजिट पार्टी था नवाज शरीफ उस समय कंजर्वेटिव पार्टी का, और उसके थ्रू इन्होंने इस्लामिक शरिया लॉ भी अपने लीगल कोड में डाल दिया. सो 91 वहाँ बहुत चलती है, वहाँ
मौलाना की, वहां पे पुराने अमीर पाकिस्तानियों की और मिलिट्री की, ये तीनों की बहुत चलती है पाकिस्तान। पाकिस्तान इज रूल्ड बाय दी थ्री, सो रिलीजियस लीडर्स वहां पे और मिलिट्री एंड ऑफ कोर्स रिच, जो पुराने वहां पे अमीर पाकिस्तानी रहे हैं, उनके हाथ में पावर। तो जो उनकी बात मानता है तो वो उसका रूल चलता है। सो नवाज शरीफ अगेन अ पपेट, सो गवर्नमेंट लॉन्चेज दिस कैंपेन टू स्टैम्प आउट वायलेंस, एंड कुछ मूवमेंट्स की गई अगेन अंडर प्रेशर फ्रॉम मिलिट्री। इलेक्शंस कराए गए, ब्रिंग बेनजीर भुट्टो बैक टू पावर, शरीफ फिर से, शरीफ इस बार प्रेशर में आ गया, बेनजीर भुट्टो फिर जीत गई, प्रेसिडेंट लिगारी कुछ ही 3 साल में फिर से दोबारा से भुट्टो गवर्नमेंट को, एक बार पहले इन 1990, अगेन इन 96, ओनली 3 ईयर्स शी कुड रूल, एंड बिकॉज मे बी शी वॉज नॉट गोइंग अकॉर्डिंग टू द मिलिट्री सो एंड ISI, बहुत अनस्टेबल। आई जस्ट वॉन्टेड टू टेल यू दैट इट्स वेरी अनस्टेबल, एवरी 2-3 ईयर्स यू सी वॉट आर, कभी नवाज शरीफ फिर एंड कभी भुट्टो फिर कभी कोई जनरल। सो नवाज शरीफ रिटर्न द प्राइम मिनिस्टर आफ्टर मुस्लिम लीग दिस टाइम, आफ्टर भुट्टो गवर्नमेंट वॉज अगेन, सो इलेक्शंस करा देते हैं, वो फेक इलेक्शन वहाँ पे होते थे और मुस्लिम लीग इलेक्शन जीत जाती है फिर से, और नवाज शरीफ अगेन बिकम्स द प्राइम मिनिस्टर इन 97। 98 क्योंकि इंडिया ने न्यूक्लियर टेस्ट किया था, तो सर्टेनली हमारी नकल करके पाकिस्तान ने भी वेरियस न्यूक्लियर टेस्ट किए। अगेन केस हुआ भुट्टो के खिलाफ, उन्हें कन्विक्ट कर दिया, भुट्टो वहां से भाग गई आउट द कंट्री इंग्लैंड एंड शी वॉज इन यूरोप। 1999 इंडिया हैड वॉर अगेन, कारगिल में इंट्रूजन की गई बाय पाकिस्तानीज एंड देन लॉट ऑफ पीपल फ्रॉम बोथ साइड, बहुत हमारे बहुत ही बहादुर सैनिक हमारे उसमें शहीद हुए, एंड अल्टीमेटली वी वर एबल टू पुश देम बैक टू देयर बाउंड्री, बट अनफॉर्चुनेट वॉर दैट वॉज कारगिल कॉन्फ्लिक्ट विद इंडिया। देन कम्स द अनदर जर्नल नाउ अगेन ही इन अ कूप, मिस्टर परवेज मुशर्रफ, ही वॉज द जर्नल एंड नाउ ही टुक द चार्ज ऑफ द कंट्री। नवाज शरीफ को हटा दिया गया, उसको लाइफ इम्प्रिजनमेंट दे दी, उस पर चार्जेस लगाए गए, और जनरल मुशर्रफ जी अपने आप को प्रेसिडेंट बना के भी बैठ गए और साथ साथ हेड ऑफ द आर्मी भी रह गए। सो नाउ द जनरल बोथ प्रेसिडेंट एंड, तो पूरी पावर मिलिट्री के हाथ में आ गई। एट दैट टाइम देयर वॉज एन अटैक ऑन अमेरिका विच इज 9/11 2001 में, एंड मुशर्रफ ने पूरी सपोर्ट दी कि वी विल सपोर्ट US, ऑल्दो ओसामा बिन लादेन वॉज फाउंड इन पाकिस्तान अबोटाबाद ओनली। सो मुशर्रफ गिव फुल सपोर्ट एज अ चमचा, ही से गिव फुल सपोर्ट टू द US गवर्नमेंट दैट विल बी सपोर्टिंग यू इन द फाइट अगेंस्ट टेररिज्म। टेररिज्म फैलाने वाले कहते हैं कि हम आपको पूरी सपोर्ट देंगे टेररिज्म कम करने। अमेरिका ऑफ कोर्स नीडेड अ प्लेटफॉर्म वहां से अटैक करने के लिए, तो इट नीडेड पाकिस्तान सपोर्ट। प्रेसिडेंट मुशर्रफ ने अपने आप ही विंस अ रेफरेंडम कंट्रोवर्शियल, अपने आप वोटिंग करा के लोगों का रेफरेंडम, एंड ही एक्सटेंड्स हिज ऑफिस ऑफ रूल, एंड इन 2007 मार्च ही सस्पेंड्स द चीफ जस्टिस, ही बिकेम वेरी डोमिनेटिंग, उसकी पावर बहुत बढ़ गई इससे। लेकिन सब बहुत सारे वकीलों ने, जजों ने पूरे देश में प्रोटेस्ट कर दिया, सिक्योरिटी फोर्सेस ने जिहादी पे हमला किया रेड मॉस कॉम्प्लेक्स पे इस्लामाबाद, बहुत डिस्टरबेंस हो गई। दोबारा जस्टिस को रीइंस्टेट किया गया चौधरी को, और बेनजीर वापस, फिर बेनजीर का आना जाना चला रहा, बेनजीर फिर वापस आई एग्जाइल से, मतलब शी डिड नॉट, इतना पावर का नशा होता है इंसान को कि शी डिड नॉट फियर फॉर हर लाइफ, एंड शी केम बैक अगेन, थर्ड टाइम शी कम्स बैक, एंड अगेन शी वॉन्ट टू पार्टिसिपेट इन द इलेक्शंस। मुशर्रफ
फिर से इलेक्शन में प्रेसिडेंट बन जाता है अपने आप, ही डिक्लेयर्स एमरजेंसी अगेन एंड अगेन ही डिसमिसेस चौधरी, सो जस्ट पॉलिटिक्स अगेन कोर्ट एंड देन मुशर्रफ की आपस में, और अपना खुद का जस्टिस, न्यू जस्टिस वहाँ पे उसने अपॉइंट किया जिसने कंफर्म कर दिया कि उसकी री इलेक्शन बिल्कुल ठीक थी। एंड नाउ रिसेंटली वेरी ट्रेजेडी 2007 दिसंबर व्हेन शी केम, पॉलिटिकल रैली में रावलपिंडी में बेनजीर भुट्टो को मार दिया गया, असैसिनेटेड। सो पीपल्स पार्टी के नॉमिनी यूसुफ रजा गजानी, ही बिकेम्स, ऑल्दो बेनजीर हैड टू बिकम द प्राइम मिनिस्टर बिकॉज बट नाउ शी डाइड, सो गिलानी बिकेम द प्राइम मिनिस्टर। फिर कोलिशन में थे, साथ में कोलिशन हुआ पार्टीज का और वो बन गए। सो साथ में बेनजीर भुट्टो का जो हस्बैंड था वो ही वॉज मेड द प्रेजिडेंट ऑफ पाकिस्तान। सो ऑल दिस कैलकुलेशन वर मेड टूगेदर, अंडरस्टैंडिंग कि कौन कितना देश को खाएगा। द फाउंडर ऑफ अलकायदा उसामा बिन लादेन इन 2011 इज किल्ड इन पाकिस्तान इटसेल्फ। इट गेव अ वेरी बैड नेम टू पाकिस्तान कि उनके ही पास था वो। सुप्रीम कोर्ट डिस्क्वालीफाई करता है गिलानी को ऑन होल्डिंग ऑफिस, करप्शन के केसेस में जरदारी के खिलाफ कुछ हो नहीं पाया तो लोग उसके भी अगेंस्ट हुए। एंड 2013 पार्लियामेंट अप्रूव करता था कि कोलिशन का जो मेंबर है नवाज शरीफ, अगेन ही बिकम्स बाय विनिंग द इलेक्शन। सो अगेन आफ्टर योर मुशर्रफ केम गिलानी, आफ्टर गिलानी अगेन केम मुशर्रफ, एंड देन मुशर्रफ के बाद फिर नवाज शरीफ कम्स एंड डेमोक्रेसी इन 2013। सो लॉट ऑफ कंफ्यूजन। एंड लास्टली व्हाट हैपेंड इन 2017, मिस्टर नवाज शरीफ इज फोर्स टू रिजाइन आफ्टर बीइंग डिसक्वालीफाइड बाय द कोर्ट अगेन। लॉट ऑफ कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन जुडिशरी एंड अगेन दिस लेजिस्लेचर एंड एग्जीक्यूटिव। ही वॉज कन्विक्टेड ऑफ करप्शन चार्जेज एंड जेल्ड। सो नाउ वट हैपन्स, इलेक्शन टेक प्लेस अगेन एंड अगेन अ पपेट कम्स टू द पावर, एंड करंटली मिस्टर इमरान खान द फेमस इंटरनेशनल क्रिकेटर एंड फेमस इन गर्ल्स, इमरान खान बिकम्स द प्राइम मिनिस्टर। ऑल्दो नॉट क्वालिफाइड टू बिकम वन बट स्टिल हिज पार्टी तहरीक इंसाफ बिकम द लार्जेस्ट पार्टी इन जुलाई जनरल इलेक्शन। एंड नाउ वी कैन से दैट टिल नाउ फॉर 2 ईयर्स नाउ डेमोक्रेसी इज फंक्शनिंग इन पाकिस्तान। ऑल दो स्टूडेंट, इस जितना मैंने आपको लंबा समझाया, मे बी इट इज नॉट इन द सिलेबस बट यू शुड अंडरस्टैंड, इफ यू रीड इट केयरफुली यू विल अंडरस्टैंड दैट लॉट ऑफ डिस्टर्बेंस इन पाकिस्तान एंड ग्रीड फॉर पावर एंड लस्ट फॉर पावर, इनको बहुत बहुत लालच है पार का। सो पीपल हैव लॉस्ट देयर लाइव्स, बेनजीर भुट्टो लॉस्ट हर लाइफ एंड उसके पापा को फांसी दी गई थी, पर पार का जो नशा है वो नहीं उतरता है। तो दैट इज व्हाट वी कैन सी फ्रॉम पाकिस्तान। अदर टॉपिक विच वी हैव टुडे डिस्कस इज, यू ऑल नो नाउ, बट अभी तो काफी हमने पढ़ भी लिया, इसी के अंदर टाइमलाइन के अंदर ही काफी कॉन्फ्लिक्ट आ गई। इंडिया और पाकिस्तान में मेन कॉन्फ्लिक्ट के कारण है, द फर्स्ट कॉन्फ्लिक्ट इज कश्मीर। पाकिस्तान गवर्नमेंट क्लेम्स दैट कश्मीर बीइंग द एरिया मेजॉरिटी ऑफ मुस्लिम्स बीइंग देयर, इट शुड बी अ पार्ट ऑफ पाकिस्तान, विच इंडिया सेज नो, एंड वी ऑल नो द हिस्ट्री बिहाइंड इट दैट हरी सिंह, राजा हरी सिंह साइंड द इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन विद इंडिया नॉट विद पाकिस्तान। देर वॉज वॉर बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान 48, देन इन 65, देन इन 71, एंड रिसेंटली इन अगेन इन 1999 इन कारगिल, एंड वेयर ऑल द वॉर्स वर वन बाय इंडिया। एंड इन 71 दैट वॉर ऑल्सो लेड टू द क्रिएशन ऑफ बांग्लादेश। वी ऑल्सो हैव अ कॉन्फ्लिक्ट इन सियाचिन ग्लेशियर्स ओवर, ऑल्सो ओवर द एक्विजिशन ऑफ आर्म्स। हम लोग कहते हैं कि बहुत हथियार आर्म्स रेस करता है इंडिया, पाकिस्तान कहता है, इंडिया कहता है कि पाकिस्तान न्यूक्लियर आर्सेनल बढ़ा रहा है अपना, और साथ में दूसरी कंट्रीज को न्यूक्लियर वेपन्स भेजता है। और अगेन दोनों ने 98 में न्यूक्लियर टेस्ट भी किए थे टू थ्रेटन ईच अदर। सो
अगेन पाकिस्तान से हम बार बार कंप्लेन करते आए, इंडिया हैज कंप्लेन दैट पाकिस्तान इज सर्टनली हेल्पिंग दिस वायलेंस इन कश्मीर, वेयर इट इज सप्लाइंग आर्म्स एंड मनी टू द इनोसेंट पीपल ऑफ कश्मीर, वेयर दे आर मिसलेड बाय पाकिस्तानीज एंड दे आर ट्रेंड इन दी कैंप्स एंड लेफ्ट टू डाई. उनको ट्रेन करते हैं, उनका ब्रेन वॉश करते हैं अगेंस्ट इंडियंस एंड दे कम एंड डाई, दे फाइट विद आर आर्मी एंड दे डाई. सो उनको शहीद बोलते हैं वो वहाँ पे. सो लॉट ऑफ इंटरफेरेंस. रिसेंटली जब अटैक हुए थे इंडिया में बालाघाट बालकोट एंड ऑल्सो हमारे आर्मी की ट्रक पे, हमारे आर्मी के बस पे अटैक किया था, जिसके अगेंस्ट ऑफ कोर्स इंडियाज गवर्नमेंट हैड द सर्जिकल स्ट्राइक्स इन पाकिस्तान. और ये सब चीज़ें हमारे बीच में रही हैं. इंडस वाटर के कुछ रिवर्स के पानी शेयर के लिए, शेयरिंग के लिए भी हमारे साथ काफ़ी आर्गूमेंट्स रहा, जबकि फाइनली 60 में विद द हेल्प ऑफ वर्ल्ड बैंक वी हैड साइन द ट्रीटी, बट ऑन एंड ऑफ देर इज अ कॉन्फ्लिक्ट ऑफ वाटर शेयरिंग ऑल्सो. ऑल्सो देर इज अ प्रॉब्लम इन द डीमार्केशन ऑफ लाइन इन रन ऑफ कच्छ, दैट इज गुजरात. वहाँ की भी कुछ प्रॉब्लम है एरिया की, विच इज बॉर्डर इशू. और वेरी फ्यू एरियाज ऑफ कोऑपरेशन बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान. ऑफकोर्स नॉन जो सिविलियंस रहे हैं और जो एनजीओज रहे हैं वो कोशिश करते आए हैं हमेशा फ्रेंडशिप की. सोशल एक्टिविस्ट, द पर्सनैलिटीज, द एक्टर्स एंड सिंगर्स, रूट टू रूट, एंड दे हैव बीन ट्राइंग टू क्रिएट अ एन एटमोसफियर ऑफ फ्रेंडशिप. एज वी से दैट कॉमन पीपल आर नॉट बैड, बोथ साइड्स वी हैव बीन शेयरिंग द सेम कल्चर एंड एवरीथिंग. सो ये रहा है कि समिट्स हुई हैं बहुत, फ्रेंडशिप की कोशिश की गई है दोनों द्वारा. बस रूट्स चलाए गए हैं, दिल्ली टू लाहौर चलाया गया था, और भी श्रीनगर टू POK चलाया गया है. ट्रेड बहुत रहा है पंजाब के बीच में दोनों साइड के. वीज़ाज बीच में इजीली दिए जाते थे जब तक ये अटैक्स नहीं हुए थे, रीसेंट अटैक्स. एंड ट्रेन भी अब रिसेंटली पाकिस्तान ने अच्छा जेस्चर दिखाया कि फॉर सिक्स पिलिग्रिम्स एंड सिख हमारे सरदारों और हमारे पिलिग्रिम्स के लिए करतारपुर कॉरिडोर खोल दिया गया, बनाया गया, जो जहाँ जाके वो दर्शन कर सकते हैं. सो दीज वर द एरियाज ऑफ कोऑपरेशन वेयर वी हैव डन. एंड ऑल्दो यू हैव ऑलमोस्ट डन दिस वाई पाकिस्तान इज अनस्टेबल, यू मस्ट सी आई हैव डिस्कस इन द टाइम लाइन. कुछ फैक्टर्स हैं जो पाकिस्तान को बनाते हैं अनस्टेबल. आई टोल्ड यू मिलिट्री क्लर्की एंड लैंड ओनिंग एरिस्टोक्रेसी यही ओन करते हैं पूरे पाकिस्तान को. जो उनकी बात नहीं मानता है वो मिलिट्री के थ्रू उसकी गवर्नमेंट को ओवरथ्रो करवा देते हैं. आप चेक करना, दोबारा टाइमलाइन पे जाइए एंड सी मेनी टाइम्स दिस डेमोक्रेसी हैव बीन ओवरथ्रोन बाय मिलिट्री ऑन द ऑर्डर्स ऑफ लैंड ओनिंग एरिस्टोक्रेसी और इनके रिलीजियस मौलाना उनके. सो दैट इज वाई देयर हैज बीन मिलिट्री गवर्नमेंट को ज्यादा सपोर्ट किया जाता है. पाकिस्तान की जो कॉन्फ्लिक्ट रहती है इंडिया के साथ कंटिन्यूसली फ्रॉम 47, वो मिलिट्री प्रो मिलिट्री ग्रुप्स को सपोर्ट करती है देखा जाए तो. कि अगर मिलिट्री का स्ट्रांग है तो इंडिया डरेगी हमेशा. पॉलिटिकल पार्टीज को वीक माना जाता है वहाँ पे, करप्ट माना जाता है. सो इंडिया को अगर थ्रेट देना है तो वहाँ पे किसका रूल होना चाहिए? सो दे ऑलवेज हैव बीन सपोर्टिंग मिलिट्री रूल. थर्ड वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट इज इनकी पाकिस्तान की पार्टीज आपस में बहुत करप्ट हैं. वो देश की नहीं सोचती, पहले अपने कमाने की सोचती हैं, कहाँ से रिश्वत खा लें. अभी भी खबर आई थी कि इन टाइम्स ऑफ क्राइसिस राइट नाउ इन ड्यूरिंग कोरोना वायरस ऑल्सो दे आर ट्राइंग टू अर्न मनी थ्रू इम्पोर्ट ऑफ मास, इम्पोर्ट ऑफ मशीन्स, पीपी किट्स, उसमें वो रिश्वत खाने की कोशिश कर रहे हैं. अनाज जो आ रहा है वो गायब कर रहे हैं गरीबों के लिए. सो दे आर ऑल कंसर्न अबाउट देयर ओन बेनिफिट रादर देन. सो वहाँ स्टेबिलिटी नहीं हो पाई है अनलाइक इंडिया. द लैक ऑफ इंटरनेशनल सपोर्ट भी कहाँ रही है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. US एंड अदर वेस्टर्न कंट्रीज हैव ऑलवेज एनकरेज्ड मिलिट्री अथॉरिटी रूल वहाँ पे, क्योंकि वो सोचते हैं कि ग्लोबल इस्लामिक टेररिज्म को कंट्रोल करना है तो पाकिस्तान में अमेरिका चाहती है कि मिलिट्री का रूल हो, जिससे एक्चुअली वो मिलिट्री के थ्रू अपने काम करवा लेते हैं और वो मिडल ईस्ट पे और उस पर कंट्रोल रखते हैं अपना. अफगानिस्तान ऑफकोर्स
ऑन वन हैंड। सो दैट वे इसीलिए ज़्यादा सपोर्ट नहीं मिलती है पाकिस्तान में डेमोक्रेसी को। आई होप टीचर्स एंड स्टूडेंट्स यू गॉट सम आइडिया अबाउट पाकिस्तान कि वाई इट इज सो अनस्टेबल और कितने वहाँ पे पावर हंग्री जनरल रहे हैं, स्टार्टिंग फ्रॉम अयूब खान, देन याया, देन जिया उल हक, एंड देन मुशर्रफ, एंड इन द इन इन बिटवीन यू हैड सम डेमोक्रेसी वाले पॉपुलर लीडर्स लाइक जेड ए भुट्टो एंड उसकी बेटी नवाज शरीफ, देन आफ्टर बेनजीर, देन गिलानी इन बिटवीन फॉर सम टाइम, एंड नाउ मिस्टर इमरान खान। तो दीज आर सम डेमोक्रेटिक पार्टी के लीडर्स जो ज़्यादा नहीं चल पाए और बाकी है। तो दिस इज ऑल अबाउट पाकिस्तान। इन द नेक्स्ट क्लास वील बी टॉकिंग अबाउट बांग्लादेश एंड नेपाल एंड मालदीव्स टुगेदर, एंड ऑफकोर्स इन दी एंड आई वुड लाइक टू इन्फॉर्म एवरी वन दैट दिस पैकेज ऑफ द होल ईयर ऑल द क्लासेज टुगेदर विल बी ओनली फॉर ₹1,000। वी आर ऑल्सो डीलिंग इन अदर सब्जेक्ट्स, यू कैन जस्ट रीड दीज सब्जेक्ट्स, एंड आई होप यू लाइक इट एंड इट्स वर्थ। फर्स्ट ऑफ ऑल स्टूडेंट्स यू हैव टू सपोर्ट अस बाय रेफरिंग आर ऐप टू आर इकोविजनर ऐप टू योर फ्रेंड्स, एंड फॉर एडमिशन यू कैन कॉन्टैक्ट टीचर्स, यू कैन ऑल्सो कॉन्टैक्ट अस फॉर क्लासेस फॉर योर स्टूडेंट्स लाइक दिस। दिस विल बी स्टोर्ड इन देयर ऐप फॉर एवर, दे कैन सी दीज वीडियोज एनी टाइम दे वॉन्ट, सो दैट वे दे विल बी इन बेटर वे टू अंडरस्टैंड थिंग्स, एंड दे विल बी एडेड टू द बैच फॉर द होल ईयर, एंड जस्ट फॉर ₹1,000 अ ईयर आई थिंक इट इज वर्थ। थैंक यू वेरी मच, विल बी कमिंग विद द नेक्स्ट क्लास अगेन। स्टे हेल्दी, स्टे फिट, टेक केयर।